मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कैलाश जोशी के बेटे दीपक जोशी बीजेपी छोड़ कांग्रेस का हाथ थामेंगे। उनके इस कदम से प्रदेश की राजनीति में भूकंप आ गया है। 5 मई को देवास जिले में वो भावुक दिखाई दिए और उनकी आंखों में आंसू भी आ गए। उन्होंने कहा, मेरे पिता की अस्मिता को ठेस पहुंची है, मैं उनके पूरे सपने को अब कांग्रेस में रहकर पूरा करूंगा। पिता ने सुचिता की राजनीति की, लेकिन अब बीजेपी की कथनी और करनी में अंतर है। प्रदेश में भ्रष्टाचार की पराकाष्ठा हो गई है। बागली में हुए भ्रष्टाचार से मेरा दिल दुखा है। उन्होंने कहा कि मैं सामान्य तौर पर कांग्रेस का हाथ थामूंगा। बीजेपी के सभी नेताओं से मेरी चर्चा हो गई है, लेकिन मैंने कांग्रेस में जाने का फैसला किया है। मैं अपनी लड़ाई आखिरी दम तक लड़ूंगा। बीजेपी के पूर्व मंत्री दीपक जोशी ने 5 मई को देवास में मीडिया से चर्चा की। उन्होंने बताया कि वह तयशुदा समय से 6 मई को सुबह 8 बजे के बाद पिता की तस्वीर लेकर भोपाल के लिए रवाना होंगे। मेरी विरासत की जिम्मेदारी मेरे हाथों में है। मेरी चौथी पांचवी पीढ़ी बीजेपी के साथ काम कर रही है। बीजेपी को मेरे फैसले से बुरा लग रहा होगा, लेकिन परिवार को बचाने के लिए मैं यह लड़ाई लड़ रहा हूं। पूर्व मंत्री दीपक जोशी ने न्यूज 18 से चर्चा में कहा कि पिताजी की विरासत संभालने की जिम्मेदारी हर बेटे को होती है। मैं चूंकि स्वर्गीय कैलाश जोशी का पुत्र हूं, उनकी राजनीतिक विरासत संभालते आया हूं, लेकिन राजनीतिक विरासत के साथ साथ जनसंघ के साथ भी जुड़ा हूं। मैं खुद लंबे समय तक छात्र राजनीति में रहा और युवा मोर्चा का साथ दिया, लेकिन अब लगता है कि बीजेपी वह पार्टी नहीं रही जहां कहा जाता है कि कार्यकर्ता ही हमारी पूंजी है, पूंजी हमारा कार्यकर्ता है। इस सिद्धांत को बीजेपी ने बदल दिया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री कहते हैं कि ना खाऊंगा न खाने दूंगा, लेकिन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कहते हैं खाओ और खाने दो। यह सब अंतर कहीं ना कहीं पीड़ादायक है। मेरे पिताजी के साथ कहीं ना कहीं पार्टी सही नहीं कर रही है। उनके स्मारक को न बनने देना, उनके नाम से कुछ न बनने देना, उनकी बागली को भ्रष्टाचार का अड्डा बना देना, यह सब मुझे दुखदाई लगे हैं। जब जिम्मेदारों को लगातार बताने के बावजूद भी परिणाम नहीं आया, तब मैंने पार्टी छोड़ने का यह बड़ा निर्णय किया है। क्या कहना है आपका इस खबर पर, जरूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद।